मेडिकली फिट, एंड थर्ड द मोस्ट इम्पोर्टेंट इज यू शुड बी 10+2 विद पीसीएम. दीज आर द बेसिक रिक्वायरमेंट. ओके, after that you have to take the like the very first thing is you have to take the appointment for medical test from the approved medical officer and get it done. Okay, hai na, once you are done with that then you have to apply to any flying school or flying club. Okay, but my question is that ki ko baat nahi aa rahi hai. हाँ मैम, sir, can you hear me? Yes, yes, I can hear you very clearly. Okay, okay. You can go ahead with your question, ma'am. Will you? कोई बात नहीं. ओके सर, सो माय क्वेश्चन इज दैट सी हाउ टू गेट इन अ फ्लाइंग स्कूल. लाइक डिपेंड करता है कौन सा फ्लाइंग स्कूल ज्वाइन करना है आपको, इंटर्न में करना है या अबॉर्ड में करना है. फ्लाइंग स्कूल का ऑनलाइन प्रोसीजर होता है. हेलो सर, एवरी फ्लाइंग स्कूल हैज अ डिफरेंट प्रोसीजर. Okay, so okay. So first you have to get the application form from that flying school and you have to apply. Okay. And after that, their chief flight instructor will take an examination. Okay, so like in India or in abroad, which is like I want to go abroad. See, abroad is always better. Okay. Abroad is always better, but before you moving to abroad, I would request you to get your class 2 medical done in India itself. Class 2 medical done. Okay. उससे क्या होगा? क्योंकि आपको सबसे बड़ा reason है कि आपको specs हैं, so you will be clear with that thing कि whether your spec whether you can see with your specs or not. Like you should have 6x6 with specs. Like my visa is 6x6. My visa and, is 6x6 and I have like 0.5. Okay, that's okay. That is what I'm telling you. Okay, that you have to confirm with your medical examiner officially. And secondly, you have to take one undertaking that whenever you are flying, you will always carry one extra set of spectacles or maybe contact lenses. And you will always wear that. Okay, okay. One more question I have to ask is, degree is important like? No, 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 not at all. Not at all. There is nothing to do with the degree thing. So like I am thinking, like my friend's father is in aviation only and he, उन्होंने BSc in aviation किया है. So BSc in aviation या कोई भी degree important है? नहीं है ना. That is not required. Okay, okay. But yes, what I would suggest you is ki along with your flying training, you can do your graduation simultaneously from any open school or from any distance learning. That's a different case altogether. Okay, so how did you do your flying? See, I did after 10+2 only. 10+2. Yes, yes. So most of the pilots, they do that way only. Okay. So you did it abroad, right? Yeah, I did from. So, in which flying school did you do? I started from Asian Academy of Aeronautics. It is in Sri Lanka.
then I did it in Philippines, Canada, US, everywhere I have done. Because it is not key, you can finish all your training in one school. आप एक स्कूल में पीपीएल कर सकते हैं एक कंट्री में, दूसरी कंट्री से सीपीएल कर सकते हैं, तीसरी कंट्री से एटीपीएल कर सकते हैं, कहीं पर टाइप रेटिंग कर सकते हैं. आई टेल यू द फेजेस ऑफ द फ्लाइंग बेसिकली. सबसे फर्स्ट फेज होता है, फर्स्ट लाइसेंस होता है एसपीएल, स्टूडेंट पायलट लाइसेंस, जो आप कहीं से भी ले सकते हैं. उसके बाद यू आर अलाउड टू फ्लाई एन एयरक्राफ्ट. ओके, initially for 10 15 20 hours you will be flying with an instructor till you get your first solo. Okay. After you get your first solo, you are released, then you are allowed to fly your airplane all alone within some particular limitations. Okay, under the observation of a qualified instructor. Then as soon as you cross 50 hours of flying, you can apply, and with all the requirements, you can apply for PPL, private pilot license. Okay, I'll share you all these details. And once you have your PPL, then you are a private pilot now. Now you can even carry the passengers also in your aircraft. In PPL only. Yeah, with PPL you can carry the passengers, but you cannot fly for commercials. See the difference. You can carry passengers, you can take your brother, sister, friends, instructors on board, and you can fly as a pilot in command. You are a commander now. Okay, and you can continue towards your commercial pilot license, CPL. That is 200 hours. Okay, so once you have CPL, then you have to look for the IR also, instrument rating and multi engine rating. So aap PPL ek country se ek flying school se finish kar sakte hain. Once you are done with your PPL, if you want, you can change your flying school, you can do it from other school for CPL. Whatever number of hours you have already done, that will be carry forward. Okay, that much of training you don't need to do it again. Matlab hum ek usme nahi kar sakte, ki matlab ek mein bhi kar sakte hain. I'm just giving an example, aap kahin se bhi karein. टोटल आपके नंबर ऑफ आवर्स होने चाहिए. नॉर्मली एक ही से करते हैं, अप टू सीपीएल तो एक ही से करोगे आप, बट आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जांपल कि अगर आपको एक्सपोजर चाहिए, क्योंकि फ्लाइंग में एक्सपोजर मैटर्स अ लॉट. आपको जितने डिफरेंट एयरक्राफ्ट का एक्सपोजर है, जितने डिफरेंट एयरपोर्ट्स का एक्सपोजर है, जितनी डिफरेंट कंट्रीज का एक्सपोजर है, दैट विल हेल्प यू टू बिकम अ मोर सक्सेसफुल पायलट. ओके, सो वंस यू आर डन विथ योर बेसिक सीपीएल, आईआर एंड मल्टी इंजन रेटिंग, you are a qualified pilot to apply for an airlines. That is the bare minimum requirement for an airlines. Okay, that requirement takes about 200 to 220 250 hours. Okay, that varies. So minimum is 200 hours. Normally it ends with 220 to 30 hours. Usme 20 30 hours simulators pe bhi ho jate hain kai baar, instrument rating ke required hote hain. न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया जाए, देर आर अदर कंट्रीज एज वेल वेर यू कैन डू योर फ्लाइंग ट्रेनिंग, जहाँ पर की एडमिशन कंपैरेटिवली इजी है. तो आपने अपनी जर्नी कैसे स्टार्ट करी थी? I started from India only. I started from MP Flying Club. MPFC. I cleared the examination for that. Then I cleared the examination for Asian Academy of Aeronautics. That used to be like Asia's best academy during that time. It was in Sri Lanka. Okay. So, 2 days, आप देखिए, आप श्रीलंका से भी कर सकते हैं, श्रीलंका में भी बहुत अच्छे स्कूल्स हैं. आप फिलीपींस से कर सकते हैं, फिलीपींस इज कंसीडर्ड वन ऑफ द बेस्ट प्लेस इन फॉर लाइक पायलट ट्रेनिंग नाउअडेज. यू कैन ऑलवेज गो फॉर फिलीपींस ट्रेनिंग. फिलीपींस में कोई आप बता सकते हैं कौन सा ट्रेनिंग स्कूल अच्छा है? वो मैं आपको आई विल शेयर यू द डिटेल्स. ओके, सारा डिटेल्स आपको उसमें शेयर करूंगा.
ओके. और जैसे कि अभी COVID-19 के जैसे बहुत कुछ हुआ है, तो क्या हमें मतलब फायर के लिए परसू करना चाहिए अभी 12th? बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा वेट करके. दिस इज नॉट द आइडियल टाइम टू स्टार्ट फ्लाइंग ट्रेनिंग, है ना. अभी आपको थोड़ा सा करीब 6 महीने तो वेट करना चाहिए. लेकिन तब तक क्या करना चाहिए, अगर आपको मन बना ही लिया है तो दो चीज करना चाहिए. पहला आपको आपका मेडिकल टेस्ट क्लियर कर लेना चाहिए, ताकि यू विल बी श्योर कि आप फिट हैं फ्लाइंग करने के लिए. कई बार क्या होता है, हमको पता भी नहीं होता, कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम रहती है जो बाद में मेडिकल में डिस्क्लोज होती है. तो द वेरी फर्स्ट थिंग यू हैव टू डू इज योर गेट योर मेडिकल डन. सेकेंडली उसके बाद आप अपनी ग्राउंड क्लासेस स्टार्ट कर सकते हैं भी ऑनलाइन. डोंट जंप इन टू फ्लाइंग ट्रेनिंग डायरेक्टली, दैट इज नॉट द राइट थिंग. स्टार्ट विथ योर ग्राउंड क्लासेस फॉर फ्लाइंग. तो एटलीस्ट आपको एक आइडिया हो जाएगा कि ग्राउंड पेपर्स क्या होते हैं, क्लासेस क्या होती है, जितना पढ़ना होता है पढ़ पाएंगे नहीं पढ़ पाएंगे, बिकॉज दैट इज नॉट दैट एक्सपेंसिव एज द फ्लाइंग ट्रेनिंग इज. तो ग्राउंड क्लासेस कहाँ से, मतलब अगर हम करते हैं तो ग्राउंड क्लासेस हमें फ्लाइंग स्कूल वाला देता है कि हम अपनी अलग से? नहीं, बहुत सारी ग्राउंड ट्रेनिंग एकेडमीज हैं, आई विल शेयर यू देयर डिटेल्स, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं. दे विल टीच यू, दे विल स्टार्ट यू विद द बेसिक्स. तो अगर इसकी हम, आपने बोला कि डिग्री इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन आपको साइमल्टेनियस कर लेना चाहिए, तो हाँ देखो, अब जब तक आप क्लास नहीं स्टार्ट कर रहे हो, जैसे आपका 12th होता है, एटलीस्ट आप फर्स्ट ईयर में कहीं ना कहीं एडमिशन तो ले ही लो. एक बैकअप तो आपके पास होना चाहिए, क्योंकि एजुकेशन हमेशा इम्पोर्टेंट रहती है. तो मतलब अगर ऐसे कि एयरलाइंस का डिग्री को देखती है एक तरह से कि हाँ इसके पास ये भी नहीं, डिग्री, एयरलाइंस डिग्री को नहीं देखती, एयरलाइंस सिर्फ आपके नॉलेज को देखती है. एयरलाइंस ये देखती है कि आप कितने सेफ पायलट हैं. बिफोर गिविंग यू एन एयरक्राफ्ट, दे विल ओनली टेस्ट योर वन थिंग, हाउ कॉन्फिडेंट यू आर, हाउ सेफ पायलट यू आर. और वो आपकी लॉग बुक, आपका पूरा जो डिटेल है वो सारा आपके लॉग बुक में लॉग होता है, नोट होता है. वो आपको बता देती है कि हाउ सेफ पायलट यू आर. उसमें आपके पायलट इंस्ट्रक्टर्स के रिमार्क्स होते हैं हमेशा. तो जैसे कि अगर हमने सीपीएल कर लिया उसके बाद हमें कैसे जॉब अप्लाई करना है, या सीपीएल करने के बाद फिर क्या करना चाहिए? सीपीएल के दो ऑप्शंस होते हैं आपके पास, इधर यू अप्लाई फॉर एयरलाइंस डायरेक्टली, और यू कैन कंटिन्यू एज अ पायलट इंस्ट्रक्टर. तो जब तक आपको एयरलाइंस में जॉब नहीं मिलती, यू कैन ऑलवेज गो फॉर पायलट इंस्ट्रक्टर जॉब. सेकेंडली, अगर आप अब्रॉड में जाते हैं तो वहां पर आपके पास ऑप्शन बहुत सारे खुल जाते हैं. अब्रॉड में बहुत छोटे छोटे से चार्टर फ्लाइंग्स होती हैं, छोटी कंपनीज होती हैं, छोटे एयरक्राफ्ट वाली कंपनीज होती हैं, FBOs होते हैं, फिक्स बेस ऑपरेटर्स होते हैं. आप उनके साथ अपनी फ्लाइंग कंटिन्यू कर सकते हो. कार्गो ऑपरेटर्स होते हैं, फेरी कंपनीज होती हैं. और वहां से आने के चांसेस कितने रहते हैं स्विच होके, तो हाँ हमें अब्रॉड से वापिस इधर आना है वहां पे जॉब तो आइए करना ना, आपको मना कोई थोड़ी करेगा. नहीं, है ना? फिर यहाँ पर आने के बाद फिर जॉब के चांसेस रहते हैं उसी फील्ड में? आपको कन्वर्ट कराना होता है अपना जो लाइसेंस होता है, उसको इंडियन लाइसेंस में कन्वर्ट कराना, तो दैट टेक्स अबाउट 4 to 6 months ऑन एन एवरेज. कई बार ज्यादा भी टाइम लग जाता है. उसके लिए थोड़े से एग्जाम्स होते हैं इंडियन DGCA के, क्योंकि आप वहां जो पढ़ते हैं वो उस कंट्री का रेगुलेशन, एयर रेगुलेशन पढ़ते हैं. इंडिया के आपको इंडिया का एयर रेगुलेशन पढ़ना होता है, इंडिया की मेट्रोलॉजी पढ़नी होती है. तो ये सब एग्जाम्स होते हैं, वो कन्वर्शन एग्जाम्स कहलाते हैं. कन्वर्शन एग्जाम करने के बाद कभी कभी एक टेस्ट राइड रिक्वायर्ड होती है, वो टेस्ट राइड आपको देनी होती है किसी भी फ्लाइंग क्लब में, और आप उसके बाद अपना लाइसेंस कन्वर्ट करा सकते हैं. तो यू विल बी एलिजिबल टू अप्लाई इन टू कंट्रीज और टू और मोर कंट्रीज, क्योंकि अब आपके दो लाइसेंसेस हो गए. ऐसा है कि जॉब का कंफर्म ही रहेगी कि जॉब लगेगी लगेगी? नहीं, जॉब का कंफर्म किसी भी जगह पर नहीं होता, ये सब आपके ऊपर होता है कि हाउ सेफ पायलट यू आर, हाउ पायलट यू आर. आपको आपको कोई भी एयरलाइंस को ये अश्योर कराना होता है कि मैंने अपनी ट्रेनिंग बहुत प्रॉपर की है, नाउ आई कैन हैंडल ऑल काइंड ऑफ एयरक्राफ्ट सेफली. सेफ्टी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होती है. तो मतलब कि हम फिर कैसे कंफर्म कर सकते हैं उनको, किसको? क्लाइंट एयरलाइन को, कि कैसे क्या हम वो तो आपको ड्यूरिंग योर ट्रेनिंग दे विल टीच यू, यू हैव टू लर्न एवरीथिंग व्हाट एवर दे आर टीचिंग यू. वो सब आपको बुक्स में और ट्रेनिंग में होता है. ओके. और ये जो कैरेट प्रोग्राम ऑफर करते हैं इंडिगो वगैरह, वो कैसे क्या रहते हैं? वो सब एयरलाइंस के अलग अलग होते हैं, बट वी कैन नॉट ट्रस्ट देम, क्योंकि एयरलाइंस इंडस्ट्री अभी अच्छे दौर से नहीं गुजर रही है, यू नो दैट.
है ना। अब जैसे जेट एयरवेज थी, एक बहुत इंडिया के सबसे बड़ी एयरलाइंस थी एट ए टाइम, उसने उसका भी अपना कैडेट पायलट प्रोग्राम था। अब आज जिन्होंने उसका कैडेट पायलट प्रोग्राम ज्वाइन किया उनका कुछ भी नहीं हो रहा है, दे हैव ऑलरेडी पेड 50-60 लाख रुपीज, बट दे आर एट नो वेयर राइट नाउ। तो वी कैन नॉट टेक चांस विद दैट। उसमें क्या होगा ना, फिर आप फिक्स हो जाओ कि आपको सिर्फ वही एयरलाइन ज्वाइन करनी रहेगी, और बाय दैट टाइम यू फिनिश ऑल योर फॉर्मेलिटीज। अगर मान लो वो एयरलाइंस उस टाइम तक एग्जिस्ट नहीं करी तो आप क्या करेंगे? तो मुझे ये पूछना था कि सीपीएल का सिलेबस जो रहता है वो बीएससी और बीटेक की डिग्री जैसा ही रहता है क्या? नहीं, उस जैसा तो नहीं बोल सकते, बहुत डिफरेंट होता है, ये बहुत प्रैक्टिकल होता है। बेसिकली आपको एक अच्छा पायलट बनने के लिए जो नॉलेज जरूरत है वही नॉलेज इसमें मिलता है, इसमें बहुत ज्यादा थ्योरी नहीं होती है कि एयरक्राफ्ट के टाइप्स क्या होते हैं, एयरक्राफ्ट के इंजिन क्या होते हैं, मेट्रोलॉजी क्या होती है, सारे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं ये। और आपको इसको, अगर आप एक अच्छे पायलट हैं, आप अच्छा पायलट बनना चाहते हैं, तो यू विल एंजॉय रीडिंग ऑल दीज थिंग्स। आपको बहुत मजा आएगा इसको पढ़ पढ़ के, बोरिंग नहीं लगेगा कभी भी आपको कोई सब्जेक्ट। अच्छा, तो सर आपने भी बोला कि अभी एविएशन का थोड़ा सा है कि, तो अभी क्या मुझे डायरेक्ट फ्लाइंग के लिए परेशान करना चाहिए कि या फिर कोई डिग्री लेना चाहिए देखो, आपको डिग्री में एडमिशन तो लेना ही चाहिए अभी, अभी किस सिनेरियो को? हाँ, किसी ने किसी डिग्री में एडमिशन ले लेना चाहिए। और अगर पायलट बनना ही है तो साइड बाय साइड आप उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। ओके, तो इसके अगर आप बोल रहे हैं कि डिग्री, तो डिग्री कौन सी अच्छी रहेगी? डिग्री आप देख लो, डिग्री इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, आपको जो डिग्री कन्वीनियंटली आप ले सकते हो वो ले लो, उसके लिए अप्लाई कर दो, जिसके कारण आपका आपका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है पायलट बनने का वो डिस्टर्ब ना हो। चाहे आप डिस्टेंस लर्निंग से ले लो, चाहे आप ओपन स्कूल से ले लो, चाहे प्राइवेट ले लो, या ऐसी जगह ले लो जहां पर आपको रेगुलर अटेंडेंस बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड नहीं हो, क्योंकि हम आपका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव को वो नहीं करना चाह रहे हैं, मतलब डिस्टर्ब करना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन क्योंकि अभी हमारी मजबूरियां हैं बहुत सारी, वी कैन नॉट टेक एनी लाइक इमीडिएट चांस, तो हमारे को एज अ बैकअप हम लोग डिग्री में एडमिशन ले रहे हैं। आपके लिए कोई काम की चीज नहीं है वो। और पायलट बनना है ना, आप देखिए, आप बीबीए एविएशन ले लीजिए, अगर कहीं से ऑनलाइन या करेस्पॉन्डेंस से हो रहा होता बनते कोशिश रेगुलर, अभी कहीं मत अप्लाई करो या ज्वाइन करो कि आप 3 साल के लिए वहां पर लग जाओ। और ये पूछना था कि अगर इसकी हम बाहर फ्लाइंग या फ्लाइंग स्कूल चुन रहे तो कोई स्कॉलरशिप वगैरह से? नहीं, बाहर के लिए कोई स्कॉलरशिप नहीं होती, सिर्फ एजुकेशन लोन्स होते हैं, एजुकेशन लोन। और अगर हम इंडिया में, इसकी इंडिया में बहुत सारे हैं, तो इंडिया में स्कॉलरशिप्स हैं, बहुत सारी हैं, लेकिन उसका प्रोसीजर बहुत लेंथी और बहुत टाइम टेकिंग है। जो कोर्स नॉर्मली आप इंडिया में 2 साल में फिनिश कर लेते हैं, वो अगर स्कॉलरशिप और इनके साथ जाएंगे तो दैट विल टेक यू एटलीस्ट 4-5-6 इयर्स। स्कॉलरशिप तो काफी सारी हैं, लेकिन उसका प्रोसीजर बहुत लंबा है। बाहर सीपीएल के लिए मैं सुना, आपने बोला फिलीपींस अच्छी है, बट मैं सुना फिलीपींस में बहुत ज्यादा फ्रॉड होते हैं। और बिल्कुल फ्रॉड तो हर जगह होते हैं, यूएस में भी होते हैं, कनाडा में भी होते हैं, वो तो आपको यू हैव टू बी वेरी लाइक कॉन्शियस विद द फ्लाइंग स्कूल्स। सारे फ्लाइंग स्कूल में तो नहीं होते, फ्रॉड इज लाइक इट्स अ पार्ट ऑफ एविएशन इंडस्ट्री नाउअडेज। इंडिया में जितने फ्रॉड थे शायद किसी भी कंट्री में नहीं होंगे। आप इंडिया का रिकॉर्ड उठा के देखिएगा, एयर इंडिया के 50% पायलट्स के पास फेक लाइसेंसेस हैं, तो आप क्या करोगे उसमें? और फिलीपींस के अलावा कोई जगह जो अच्छी हो? देखिए, अगर आपको नियरेस्ट देखना है तो यू कैन ट्राई फॉर श्रीलंका ऑल्सो, है ना। साउथ अफ्रीका अच्छी जगह, साउथ अफ्रीका में फ्लाइंग अच्छी, मतलब ये कम से कम कॉस्ट इफेक्टिव जगह है। मलेशिया अच्छी है अगर हम एशियन कंट्रीज में देखें तो, अदरवाइज वर्ल्ड वाइड बेस्ट तो जो है वो यूएस कनाडा ही है, यूएस एंड कनाडा। बट वहां पर सबसे बड़ा इशू जो है वीजा का होता है, वीजा की श्योरिटी नहीं होती, एंड दैट्स वेरी एक्सपेंसिव टू अप्लाई। मतलब वीजा की श्योरिटी नहीं, मतलब
मतलब वीजा जरूरी नहीं ना कि वहां का मिल जाएगा, वीजा बहुत टफ है। मिलना वहां का और वीजा लेने के पहले आपको कम से आपको एक्सपेंसिव रहेगा उसको अप्लाई करना, वीजा अप्लाई करना। तो जैसे कि आपने साउथ अफ्रीका का और ये जो सिटीज का लिखवाया कंट्रीज का, मैंने उनका देखा था, साउथ अफ्रीका देखा था, फिलीपींस देखा था, तो वहां पर जो स्कूल है, तो मेरे को वहां पर मैं कैसे फ्लाइंग स्कूल मतलब चूज करूंगी कि ये मतलब कैसे मुझे क्या क्राइटेरिया रहेगा फ्लाइंग स्कूल चूज करने का? वो तो मैं आपको सारा बता दूंगा ना, आप यहाँ पर बोलेंगे ना, आई विल गाइड यू विद दैट। अच्छा, एजुकेशन लोन्स जो हैं वो किस बेसिस पे मिलते हैं? वो बेसिकली फैमिली प्रोफाइल पे मिलते हैं, क्योंकि उसमें जो पेरेंट्स होते हैं वो को बोरोवर होते हैं। इनका पहले एकेडमिक रिकॉर्ड सारा देखेंगे वो लोग, 10th का 12th का एडमिशन लेटर्स देखेंगे, और उसके बाद जो डॉक्यूमेंटेशन की लिस्ट होती है पूरी वो फुलफिल करनी होती है, और कुछ ना कुछ सिक्योरिटी चाहिए होती है। मदर फादर का ही देखेंगे या फिर जैसे एक्चुअली मदर फादर के पास ना रहके गार्डियन, मतलब मेरे पास रहिए, मैं बुआ हूँ, तो अच्छा, तो क्या मेरा या फिर हम लोगों में से देख सकते हैं क्या फैमिली में? अगर अगर आप इनको स्पॉन्सर कर रहे हैं, जो भी इमीडिएट स्पॉन्सर्स हैं उनका कर सकते हैं, अगर आपके पास उतने की प्रॉपर्टी है तो। आप लोग का इनकम टैक्स वो देखेंगे वो लोग, इनकम टैक्स फाइल 3 साल की। मैक्सिमम एक्सपेंसिव कितना रहता है पूरे कोर्स का? देखिए अभी कोविड के कारण काफी इंक्रीज हो गया है, तो आप ये मानकर चलिए अगर अब्रॉड से हम लोग कर रहे हैं तो आप मानकर चलिए मिनिमम जो है, जो सबसे कम कंट्री, सबसे सस्ती कंट्रीज है वहां पर भी $60,000 के आसपास आप मानकर चलिए डॉलर्स, ऑलमोस्ट 40 लाख के आसपास, 40 to 50 लाख हो जाता है। ये आपका सिर्फ CPL, IR और मल्टी इंजिन का है, इसमें अगर आप टाइप राइटिंग और ऐड कर देंगे तो 20 लाख रुपीज वो ऐड हो जाएगा टाइप राइटिंग के से। हाँ टाइप राइटिंग, अगर आपको एयरबस या बोइंग की टाइप राइटिंग करनी है हाँ। तो वो एडिशनल 20 लाख हो जाता है। और आपने किस एयरलाइन में जॉब करी थी, मतलब आपने? मैंने तो डिफरेंट एयरलाइंस में किया हुआ है, कार्गोज में भी था, एयरबस पे भी था। फिर भी जैसे कम्प्लीटली अगर ये पूरी जैसा आपने बोला कि अच्छे से है ना सेफली अगर सब कुछ सीख के सेफली फ्लाइट का पूरा कोर्स करती है तो चांसेस हैं फ्लाइट पायलट बनने के बाहर जाकर भी, कि वहां पर भी जाके कंपटीशन इतना ज्यादा है कि चांसेस बहुत कम है? नहीं, चांसेस मॉडरेट है, चांसेस कहीं भी मॉडरेट है। अगर इन्होंने मेहनत की है खूब तो कोई कारण नहीं कि इनको कोई रोक सकता है, लेकिन ये कि उसमें मेहनत बहुत ज्यादा है, कंपटीशन बहुत ज्यादा है, वो डिपेंड करेगा सारा इनके इनपुट के ऊपर, ये कितनी लगन से, कितनी मेहनत से, कितनी फोकस होके अपने गोल को परसीव करती है, वो पहले इनको अपने आप को चेक करना है। और इसीलिए इनसे मैं बोल रहा हूँ कि पहले ग्राउंड क्लासेस कर ले, ग्राउंड क्लासेस में क्या होगा इंस्ट्रक्टर्स इनको इवेल्युएट कर लेंगे, अगर उनको लगेगा कि ये अच्छी पायलट नहीं बन सकती तो वो शुरू में इनको हिंट दे देंगे, शुरू में इनको बोल देंगे, तो फिर अपन इतनी हाँ इंस्ट्रूमेंट रेटिंग सीपीएल के साथ हो जाती है। वो जो सीपीएल पैकेज होता है आपका उसमें तीनों चीज होती है, CPL, instrument rating और मल्टी इंजन रेटिंग, बाकी टाइप रेटिंग जो है वो डिफरेंट academies में होती है, वो सेम academy में नहीं होती है। और ये भी था कि अगर से मैं पायलट बन गई और जॉब नहीं लगी तो उसके अलावा मैं पायलट लगा और कुछ कर सकती हूँ एयरलाइन में अगर मेरी जॉब नहीं लगी तो? बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन देखिए एक बात है, पायलट को नेगेटिव नहीं हो सकता, एक पायलट हैज टू बी वेरी ऑप्टिमिस्टिक एंड वेरी पॉजिटिव विद द थिंग्स, ये सोच के कभी आपको चलने नहीं कि आपको नहीं लगेगी या नहीं, क्योंकि फियर ऑफ फेलियर एक पायलट में कभी नहीं होना चाहिए। अगर वो फ्लाइंग कर रहा है और अगर उसको हमेशा उसके दिमाग में रहा कि मेरा एयरक्राफ्ट लैंड क्रैश हो जाएगा तो वो तो फिर फ्लाइंग नहीं कर सकता ना, एयरक्राफ्ट क्रैश होते ऐसा नहीं नहीं होते, बट दे आर नॉट सपोज टू थिंक नेगेटिव, यू हैव टू बी एक्सट्रीमली पॉजिटिव विथ योर थॉट्स फ्रॉम द डे वन, आपको ये होना है, आपको अपना गोल फिक्स करना चाहिए और आपको यू हैव टू वर्क टूवर्ड्स दैट नो मैटर व्हाट। जब आप सब कुछ ठीक से कर रहे हैं, जब सब कुछ फोकस होकर कर रहे हैं तो क्यों नहीं लगेगा, क्यों नहीं बनेंगे आप भाई, तभी बनते हैं।
ये कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको यू हैव टू बी वेरी एक्टिव ऑन लिंक्डइन, आपको जितने पायलट है सक्सेसफुल पायलट उनके टच में रहना होगा, मतलब आपको अपने करियर के लिए खुद को सब कुछ करना है, आपको एकेडमी या दूसरे लोग बहुत ज्यादा हेल्प नहीं कर पाएंगे। नहीं कोई जरूरी नहीं है, टाइप राइटिंग करने से ये होता है कि आपके चांसेस बढ़ जाते हैं, अदरवाइज आप जो एयरलाइन ज्वाइन करेंगे वो एयरलाइन अपना कराएगी आपको, उनके पास जो एरोप्लेन है उसमें। देखिए सीपीएल के बाद आपके पास दो ऑप्शन रह जाते हैं, या तो आप इंस्ट्रक्टर राइटिंग करें, आप एक पायलट इंस्ट्रक्टर बन जाए, या आप टाइप राइटिंग करें। इंस्ट्रक्टर राइटिंग करने से एडवांटेज ये होता है कि आपको इमीडिएट जॉब मिल जाती है इंस्ट्रक्टर की, और सेकंडली आपके नंबर ऑफ फ्लाइंग आवर्स बढ़ जाते हैं, कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। तो इंस्ट्रक्टर राइटिंग करने के बाद क्या मैं एयरलाइंस में कर सकती हूँ? हाँ बिल्कुल करते ही है ना। अच्छा, इंस्ट्रक्टर्स को हमेशा बेटर चांस रहते हैं एयरलाइंस में ज्वाइन करने के। ओके, तो मतलब कि अभी तो हमारी 12 की एग्जाम होगी मई में, तो उसके बाद क्या करना चाहिए आपके हिसाब से? उसके बाद सबसे पहले आप कुछ ग्राउंड क्लासेस, सबसे पहले तो मेडिकल करो, मेडिकल सबसे पहला काम मेडिकल करना है, ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि आप पायलट बन सकते हैं या नहीं बन सकते हैं। मेडिकल टेस्ट में कहाँ पर होता है और मतलब? मेडिकल नियरेस्ट इंदौर में जो है वो सुयश, ये आपका इंदौर में विशेष हॉस्पिटल है। विशेष हॉस्पिटल, हाँ वहाँ के लिए हम लोग लेटर इशू करेंगे आपको, वो लेटर आप लेके जाएंगे तो आप कर देंगे। और ये मेडिकल में रहता क्या क्या है? मेडिकल में मैं आपको लिस्ट दे दूंगा, पूरा डिटेल दे दूंगा। लाइक कि मैं देखा था कि मेडिकल में टेस्ट होते हैं, तो उसमें टेस्ट में क्या किस... मैं आपको दे रहा हूँ, मैं उसकी लिस्ट दे रहा हूँ आपको पूरी, एक सेकंड इसमें बेसिकली आपका देखिए ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट, बीएमआई, ईसीजी, ब्लड प्रेशर, एक्सरे चेस्ट और ईएनटी टेस्ट होता है, प्लस आई टेस्ट। आई टेस्ट में से तो चश्मा, जैसे कि मुझे तो स्पेक्स है बट ऐसा पूरे टाइम के लिए नहीं है वो, तो वो आपका आपका डॉक्टर ही बताएगा। वहां पर क्या होता है, जो भी टेस्ट होता है जैसे आई टेस्ट होगा तो वो कोई ऑप्थल्मोलॉजिस्ट करेगा, कोई आई स्पेशलिस्ट करेगा, ईसीजी होगा तो कोई कार्डियोलॉजिस्ट करेगा, तो हर डिपार्टमेंट के जो डॉक्टर्स हैं, पूरा मेडिकल बोर्ड होता है, वो अपने अपने डिपार्टमेंट का टेस्ट करता है, जो आपका ब्लड टेस्ट होता है, यूरिन टेस्ट होता है, वो पैथोलॉजिस्ट करेगा, वो सारी रिपोर्ट्स कंबाइंड होती है और वो रिपोर्ट जो है वो फाइनली आपकी एक फाइनल रिपोर्ट की उसमें आपको मिलती है। एक बार आपको वो मिल गई रिपोर्ट तो आपको डीजीसी से अप्रूवल मिल जाता है कि आप फिट हैं फ्लाइंग के लिए। अच्छा, और ये जिसकी हाइट का कुछ रहता है क्या? हाइट में ये होता है कि आप जिस भी एरोप्लेन को फ्लाई करना चाहते हैं उसमें बैठ के आपका वो टेस्ट करते हैं, कॉकपिट टेस्ट कहलाता है। उसमें ये होता है कि आप सारे जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसको कितने अच्छे से मैनिपुलेट कर पाते हैं, नहीं कर पाते, और आपको दिखता है कि नहीं बाहर। अच्छा, मतलब एक एवरेज हाइट क्या होना चाहिए, कुछ आइडिया? 5'2" 5'3" तो मिनिमम होनी चाहिए, नहीं तो फिर ये होता है कि आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन रखना होता है। अच्छा ठीक है, इसके बाद मेडिकल करवा लिया, अगर मैं मेडिकल क्लास 2 में पास हो जाती हूँ उसके बाद क्या करना चाहिए? तो उसके बाद आप ग्राउंड क्लासेस स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, ग्राउंड क्लासेस। और हाँ, और जो डिग्री का हुआ तो डिग्री भी इसके साथ ही चलने दे? हाँ डिग्री तो वही तो मैं बोल रहा हूँ, डिग्री तो आप स्टार्ट कर ही दीजिए। डिग्री का ऐसा है कहीं से भी फॉर्म भर दिया जिससे डिग्री मिल जाए, और तुम फोकस करो ग्राउंड क्लासेस पर। देखिए मैं आपको फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, सबसे पहले आप डिग्री में से एडमिशन ले ही लीजिए, साइमल्टेनियसली आप मेडिकल करा के ग्राउंड क्लासेस स्टार्ट कर दीजिए, एटलीस्ट आपको एक बेसिक क्लियर हो जाएगा। ग्राउंड क्लासेस जैसे कि आपने बताया कि अलग एकेडमी करवाती है, तो ऐसा अगर हम बाहर से ग्राउंड क्लासेस करें? बाहर से मतलब जहाँ से हम सीखें? देखिए इंडिया में भी बहुत अच्छे इंस्ट्रक्टर्स हैं, फॉरेन ट्रेन इंस्ट्रक्टर्स ही मिलेंगे आपको सारे। अच्छा, और ये ग्राउंड क्लासेस का इम्पोर्टेंस क्या है?
लॉन्ग क्लासेस का इम्पोर्टेंस ये कि आपको थ्योरी सब समझ जाएगी पहले, आपको ये क्लियर रहेगा कि जो सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं वो आपको समझ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, क्योंकि जितना इम्पोर्टेंट फ्लाइंग ट्रेनिंग है उतनी ही इम्पोर्टेंट आपकी ग्राउंड क्लासेस ग्राउंड थ्योरीज है। इंदौर में नहीं, इंदौर में भी नहीं, इंदौर में भी कहीं नहीं है, तो इंडिया में ऑनलाइन। हाँ जी, वो ऑनलाइन ही करनी पड़ेगी अभी तो। ऑनलाइन मतलब यूट्यूब से या फिर किसी एकेडमी में हमको जाना? कोई भी एकेडमी में जो ऑनलाइन करते हैं क्लासेस उसमें आप एनरोल कर लीजिए, दे विल गिव यू ऑनलाइन क्लासेस। ऑनलाइन नहीं करते हैं तो ऑफलाइन में करना पड़ेगा। ऑफलाइन में फिर कहाँ पर? ऑफलाइन अभी कोविड के कारण मुझे नहीं लग रहा कोई भी कर रहा है। अच्छा, अभी कोविड के कारण ऑफलाइन क्लासेस ऑलमोस्ट नहीं हो रही, अदरवाइज तो फिर इंदौर में भी हो जाती है फ्लाइंग क्लब में। ग्राउंड क्लासेस का क्या है कि मेरी बुआ जो है वो बैंगलोर में रहती है, तो फिर वहां पर भी कुछ लेकिन अभी मुझे अभी लग नहीं रहा कि बैंगलोर में या कोई भी कहीं भी ग्राउंड क्लासेस चल रही है। अभी सब लोग प्रेफर यही कर रहे हैं कि वो ऑनलाइन क्लासेस ही करें। ऑनलाइन ऑनलाइन क्लासेस ज्यादा कन्वीनियंट होती है, इसमें क्या इंस्ट्रक्टर्स बेटर मिल जाते हैं। और ये जो ग्राउंड क्लासेस रहती है उसकी क्या फीस वगैरह रहती है? वो सब क्लासेस की अलग अलग होती है। आप कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ना चाह रहे हैं, किस इंस्ट्रक्टर से पढ़ना चाह रहे हैं? आप ऑन एन एवरेज मान लीजिए कंप्लीट सीपीएल की क्लासेस जो है 40-50,000 से लेके 4-5 लाख रुपीज तक के ब्रैकेट में होती है, हर जगह का अलग अलग चार्जेस। अच्छा, तो ये जो क्लासेस है ये हमको सीपीएल में भी मतलब सीपीएल जैसी रहेगी? हाँ, सीपीएल तक की स्टडीज आपकी इसमें हो जाएगी। ये मतलब जब आपको कन्वर्शन करना होगा तब भी आपको काम आएगी। अच्छा, अगर इसके हम सीपीएल के जाते हैं, क्लासेस हमने क्लियर कर ली, ये क्लासेस हमने क्लियर कर लिया, उसके बाद हम सीपीए के जाते हैं, तो जो भी, तो जो हम सीपीए के जा रहे हैं, क्या वो हमारा ये सर्टिफिकेट देखेंगे ग्राउंड क्लास का? सर्टिफिकेट तो ऐसा जिसका कोई मायने नहीं रखता है, अगर आपने एग्जाम पास नहीं किए तो, आपने अगर डीजीसी के एग्जाम पास की है तो वो भर आपके लिए काम आएगा, अदरवाइज आपका नॉलेज भर काम आएगा, वहां जो आपको पढ़ाएंगे वो आप आसानी से समझ जाएंगे। अच्छा, मतलब इस ग्राउंड क्लासेस करके मैं डीजीसीए की जो एग्जाम होती है वो क्लियर कर सकती हूँ? वो आप अपीयर हो सकते हैं। अच्छा, तो ये मतलब डीजीसीए एग्जाम क्लियर करने के बाद अगर मैं फ्लाइंग करने बाहर जाती हूँ, वहां से वापस आती हूँ, तो मुझे डीजीसीए की एग्जाम वापस देना पड़ेगी? वापस से नहीं करना पड़ेगी, उसका कुछ टाइम पीरियड होता है, विद इन दैट टाइम पीरियड अगर आप आ जाते हैं तो फिर आपको नहीं करनी पड़ेगी, फिर आपको डायरेक्टली कन्वर्जन करा सकते हैं। अच्छा, और ठीक है, मतलब इसका मैं ग्राउंड क्लास ली और अगर हमने उसमें भी डीजीसी की एग्जाम अगर हम पास कर लेते हैं अच्छे परसेंटेज, फिर हम बाहर जाएंगे फ्लाइंग के लिए। हाँ, तो अगर हम अगर बाय द वे अगर मैं साउथ अफ्रीका या फिर फिलीपींस में से कोई भी एक कंट्री में जाती हूँ, तो साउथ अफ्रीका में लाइक क्या रहता है, जिसकी यहाँ पर तो पीपीएल और सीपीएल रहता है, पर वहां पर जैसे मुझे इंटरनेशनल फ्लाइट्स का ज्यादा है, तो इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए क्या अलग से कुछ करना पड़ता है या सीपीएल के बाद इंटरनेशनल भी फ्लाई कर सकते हैं? और मतलब अगर हमको सिर्फ इंटरनेशनल फ्लाई करना तो फिर क्या हमारे हाथ में नहीं है ना? अच्छा, वो डिपेंड करेगा कौन है। और ये अगर हम बाहर से करते तो कितना टाइम लगेगा फ्लाइंग स्कूल से करने में? देखिए, कंट्री टू कंट्री डिफर करता है, नॉर्मली आप एवरेज मान के चलिए 1 साल तो लग ही जाएगा। भाई ये 1 सेकंड होल्ड करता है, 1 सेकंड।
सर जैसे एजुकेशनल लोन अगर हम लेते हैं वो कब हमें पे करना पड़ता है, मतलब इनकी जॉब? उसका नॉर्मल प्रोसीजर ये होता है कि या तो इनके कोर्स कंप्लीशन, जब इनका फाइनल कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके एक साल बाद या इनकी जॉब लगने के 6 महीने बाद से उसका रीपेमेंट स्टार्ट होता है। वो टोटल कैलकुलेट कर लेते हैं ये कि आपकी जो इंटरेस्ट सर्विसिंग है वो स्टार्ट हो जाती है विद इन 6 मंथ्स, लेकिन जो ईएमआई है वो जैसे इनका कोर्स कंप्लीट होता है उसके बाद बैंक आपको बुलाती है और वो फिर आपसे निगोशिएट करती है आपकी ईएमआई पार्ट पर। कितने दिन में जैसे मान लो इनकी जॉब लग गई तो वो जॉब के अकॉर्डिंगली फिर इनकी ईएमआई फिक्स करती है, करीब 40% ऑफ इनकी सैलरी पर मैक्सिमम वो करती है। अब जैसे कि हाँ हमने फ्लाइंग स्कूल चूज कर लिया, उसमें हमने एक ईयर का जो भी कोर्स हुआ वो करने के बाद हमारे पास सीपीए लाइसेंस आ गया। जब सीपीए लाइसेंस आ गया तो अगर हमें वहीं पर ही कोई, फिर उसके बाद हम लोग एक इंस्ट्रक्टर के लिए कर सकते हैं और टाइप रेडी। अगर हम उधर ही मैंने इंस्ट्रक्टर के लिए करा तो इंस्ट्रक्टर के लिए क्या अलग से पैसे देने पड़ेंगे या उसमें इस कोर्स में आएगा सीपीएल के बाद में? नहीं, इंस्ट्रक्टर अगर आपको इंस्ट्रक्टर रेटिंग लेनी है तो उसका अलग फीस होता है। उसका कितना फीस रहता है? वो हर एकेडमी में डिफर करता है, आप ये मान के चलिए अप्रोक्सीमेटली $10,000 के आसपास हो जाता है। उसमें क्या होता है, हर कंट्री की अपनी रिक्वायरमेंट है इंस्ट्रक्टर्स की, अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट आपको उनके रिक्वायरमेंट पूरी करके एक टेस्ट होता है, वो इंस्ट्रक्टर रेटिंग होती है। फिर टाइप रेटिंग में और इंस्ट्रक्टर रेटिंग में क्या डिफरेंस हो जाता है? बहुत डिफरेंस है। इंस्ट्रक्टर रेटिंग आपको उन्हीं एरोप्लेन पे मिलती है जो आपने ऑलरेडी फ्लाई किए हुए हैं। अच्छा। और टाइप रेटिंग आपको एक नया एरोप्लेन फ्लाई करने को मिलता है। तो अगर मान लीजिए मैंने सीपीएल करने के बाद ही एयरलाइन में जाना चाहा तो अगर उसके बाद उसकी वैकेंसी रही और मैंने इंस्ट्रक्टर रेटिंग या टाइप रेटिंग नहीं करी तो कुछ मुझे कुछ ऐसा तो नहीं होगा कि मुझे वो लोग नहीं लेंगे जिसमें टाइप रेटिंग करी है उसको ज्यादा पर्श करेंगे? वो तो देखिए वो तो होता है, मान लो कोई एयरलाइंस है और उसके पास बोइंग 737 एयरक्राफ्ट है तो उसके पास 5 applications है, 5 में से एक के पास बोइंग 737 का उड़ाने का एक्सपीरियंस है, 4 के पास नहीं है, तो कहीं ना कहीं उस चीज का उसको प्रेफरेंस मिलेगा। बट वो सिर्फ प्रेफरेंस होता है, ये श्योरिटी नहीं है कि एक बोइंग वाला है तो उसको जॉब मिल जाएगी और 4 नहीं है तो उनको नहीं मिलेगी। देखिए इट्स ऑल अबाउट योर नॉलेज बेसिकली। कई बार ऐसा होता है कि टाइपराइटेड पायलट को नहीं मिलती है, नॉन टाइपराइटेड को मिल जाती है, क्योंकि उसका कॉन्फिडेंस उतना होता है। अच्छा, तो अगर और एयरलाइंस के रिक्वायरमेंट के ऊपर भी, कितनी जल्दी उनको वो पायलट की जरूरत है, क्योंकि आपको वो टाइप रेटिंग कराएंगे, आपको वो उसके लिए तैयार करेंगे, उसमें उनका मिनिमम 3 से 6 महीना लग ही जाता है। दूसरा पायलट एकदम रेडी है, उसको वो कल से फ्लाई करना स्टार्ट कर सकते हैं। कि हमें सीपीएल करने के बाद जो जॉब लगती है वो पायलट की लगती है या फिर कुछ और पोजीशन रहती है? देखिए ये सब एयरलाइंस टू एयरलाइंस डिपेंड करता है। वैसे को पायलट जो है वो बहुत जेनरिक टर्म है, नॉर्मली आप कुछ एयरलाइंस में एज अ सेकंड ऑफिसर ज्वाइन करते हैं, कुछ एयरलाइंस में एज अ ट्रेनी फर्स्ट ऑफिसर ज्वाइन करते हैं, क्योंकि उसकी भी एक प्रोसेस है पूरी। आप ऐसा नहीं कि आपने किसी एयरलाइंस को एज अ को पायलट या एज अ फर्स्ट ऑफिसर ज्वाइन कर लिया तो डे वन से आपको एरोप्लेन मिल जाता है। पहले आपको एरोप्लेन जो दूसरे दो पायलट होते हैं उनके साथ एज अ सुपर न्यूमरी फ्लाई करना होता है, मतलब थर्ड पायलट। आप सिर्फ फ्लाइंग में बैठते हैं और पूरा असिस्ट करते हैं उनको, कम से कम 50 to 100 hours, उससे आप जो रूट पे आपको फ्लाई करना है वो आप रूट टेस्ट हो जाते हैं पूरा, आपको बेसिक प्रोसीजर पूरा बदल जाता है कि पायलट करते क्या है, फिर धीरे धीरे आपको सीट मिलनी शुरू होती है। एयरलाइंस में अप्लाई कर सकती। हाँ, करनी चाहिए ना। और अगर इसकी अगर मान लीजिए एयरलाइंस में मैंने अप्लाई करा तो कौन कौन सी एयरलाइन ऐसी रहती है कि हाँ इसमें ज्यादा चांसेस रहते हैं या फिर कुछ आइडिया होगा? ऐसा अभी कुछ नहीं कह सकते क्योंकि वो बहुत दूर की बात है। आपको सीपीएल करके सब कुछ होने में मिनिमम अभी 2 years लग जाने हैं,
2 years बाद क्या सिचुएशन आएगी उसको अभी से हम लोग नहीं प्रेडिक्ट कर सकते. कितनी एयरलाइंस बचेंगी, कौन कौन सी नई एयरलाइंस आ जाएंगी तब तक, क्या एविएशन में सीन रहेगा. सेकेंडली क्या है, आपको आपको अगर कहीं छोटे मोटे इनिशियली छोटे जॉब्स भी मिलते हैं, जैसे क्या होता है स्टेट गवर्नमेंट के पास सबके पास अपने एयरक्राफ्ट हैं, बहुत सारे इंडस्ट्रीज के पास एयरक्राफ्ट हैं, एयर चार्टर्स कंपनीज हैं, अगर उसमें भी जॉब मिलती तो वन शुड गो फॉर दैट. सिर्फ एयरलाइंस में वेट नहीं करना चाहिए आपको. अच्छा, मतलब एयरलाइंस के अलावा भी हमारे पास ऑप्शंस हैं. बहुत ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस की कोई कमी नहीं है. बस ये आपको ईगो नहीं होना चाहिए कि मैं एक फॉरेन ट्रेंड पायलट हूँ, मैं नेताओं का एरोप्लेन क्यों उड़ाऊंगी, मैं बाबाओं के एरोप्लेन क्यों, क्योंकि बहुत सारे बाबा लोगों के पास भी एरोप्लेन है, हेलीकॉप्टर है, उन्हें भी चाहिए तो पायलट ही ना उनको उड़ाने के लिए, या नेताओं के पास भी है. तब आपको वो ईगो नहीं है, कई पायलट को ये ईगो आ जाता है कि मैं तो फॉरेन ट्रेंड पायलट हूँ, मैं नेताओं के एरोप्लेन क्यों उड़ाऊंगी. तो यू शुड कम आउट ऑफ दैट ईगो. आपको जहाँ जो जॉब मिल रही है शुरू में आपको ले लेनी चाहिए. अभी क्या है, मान लो आपको 6 महीने बाद कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना है तो अभी से हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते. अच्छा, जिस टाइम को अप्लाई करना होगा उस टाइम कौन सा इंस्टीट्यूट ठीक चल रहा है वो अपने को चेक करना होगा, क्योंकि इंस्टीट्यूट में भी क्या होता है हमको दो चीज चेक करनी होती है कि उनके पास अभी सर्विसेबल नंबर ऑफ एयरक्राफ्ट कितने हैं और नंबर ऑफ इंस्ट्रक्टर्स कितने. दो बहुत मेजर इश्यूज होते हैं फ्लाइंग स्कूल्स में. ओके, तो सीपे करने के बाद अगर मैं एयरलाइन में दे सकती हूँ, और उसके अलावा एयरलाइन के अलावा आप कुछ बताएंगे कि जो मैं लिखी हूँ एयरलाइन के अलावा मैं किस किस अपना जॉब के लिए अप्लाई करूँ. देखिए एयरलाइन के अलावा सबसे इजी जॉब होता है फ्लाइंग स्कूल में एज ए इंस्ट्रक्टर. उसके अलावा फिर जितने भी स्टेट गवर्नमेंट, अगर आप इंडिया की बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट में सारे स्टेट गवर्नमेंट में जॉब्स होती हैं. उसके बाद जितने पीएसयू हैं पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हैं उनके पास अपने एयरप्लेन्स होते हैं. उसके बाद एयर चार्टर कंपनीज होती है, एयर एम्बुलेंस कंपनीज होती है. ओके, और अगर मैं सीपी लिंक करने के बाद वहीं पर ही वहां पर ही करना चाहिए जॉब, तो ज्यादा इजी होता है बजाय कि आप इंडिया आके लाइसेंस कन्वर्ट कराएं. जो मैक्सिमम पायलट मिस्टेक करते हैं वो यही करते हैं. अच्छा. कि उनको कहीं ना कहीं काइंड ऑफ होमसिकनेस होती है, पेरेंट्स भी बोलते हैं काफी दिन बाहर रह लिया अब इंडिया आ जाओ, और वो परेशान हो जाते हैं. क्या होता है, आप वहीं पर अगर किसी कारण से रह पा रहे हो, या तो आपको पायलट की जॉब मिल रही है या इंस्ट्रक्टर की जॉब मिल रही है, तो यू हैव टू स्टे बैक देयर फॉर एटलीस्ट 2-3 इयर्स. उससे क्या होता है, थोड़ा सा पैसा भी कमा लेते हो, एक्सपीरियंस बहुत सारा कमा लेते हो. सेकेंडली आपको नंबर ऑफ फ्लाइंग आवर्स आपके बढ़ जाते हैं, क्योंकि जब तक आप स्टूडेंट रहते हो तब तक आपको आपका नॉलेज बहुत कम होता है. जहां आप जॉब में या किसी काम में लगे हो तो आपको एक्चुअल रियलिटी पता चलती है आपकी फील्ड की. अगर स्टार्टिंग में ये वहीं चले जाते हैं और वहीं से बेसिक कोर्स भी जो भी है वो करते हैं तो फर्क पड़ेगा ज्यादा कि वहीं की वहीं जल्दी ज्वाइन हो जाएगा? कैसे? नहीं, आपको क्वेश्चन नहीं समझा. वो बोल रहे हैं कि जैसे कि जो एक ग्राउंड ट्रेनिंग है और ये जो भी हम कर रहे हैं यहाँ से वहीं पर ही करें तो कुछ क्या डिफरेंस आएगा? नहीं, डिफरेंस कुछ नहीं आएगा. ग्राउंड ट्रेनिंग हम लोग इसलिए करवा रहे हैं छोटी सी एक यहाँ पर, जरूरी नहीं कि हम पूरी ग्राउंड ट्रेनिंग करें. ग्राउंड ट्रेनिंग में ये होगा कि कम से कम आपको एक इंस्ट्रक्टर मिल जाएगा इंडिया में जो कि फॉरेन ट्रेंड है. सेकेंडली वो आपको ये बता सकता है कि आप में उतना आप में उतनी कैपेबिलिटी है कि नहीं कि आप इतना एक्सपेंस करें. So before spending 40, 50, 60 lakh rupees, it's always better to take the proper advice with the right person. है ना, आज 10, 20, 30,000 rupees लगा के हमको एक confirmation तो मिल जाएगी कि नहीं हम एक अच्छे pilot बन सकते हैं या नहीं बन सकते. अगर हम ground classes ही ठीक से नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि same ground classes वहाँ होगी, कल को वहाँ पर हमको problem आई हम नहीं कर पाए तो unnecessary हमारा सारा कुछ waste हो जाएगा. So it's always advisable to get your basic training done in India.
12th के पहले भी स्टार्ट कर सकती है क्या अभी, जैसे अभी काफी टाइम है एग्जाम के? नहीं, एक बार 12th तो दे लेने दीजिए, 12th के साथ ही. That I will connect you to some good ground instructor. आप उनसे बात कीजिएगा, फिर वो जैसा बोलेंगी. Okay, इसकी हमने मेडिकल तो इंडिया में करवाया और वहाँ से मैं फिलीपींस या साउथ अफ्रीका या कनाडा, इन तीनों में से कहीं भी गई, तो क्या वो मेरा ये वाला मेडिकल? नहीं, ये मेडिकल दिस वन इज गुड फॉर इंडिया ओनली. लेकिन क्या होता है, मेडिकल मेडिकल बॉडी तो आपकी वही है ना, टेस्ट भी सब वही है. अगर आपका इंडिया में आपका जो भी है, आपका शुगर है, बीपी है, जो भी आपका टेस्ट करेंगे, जो फाइंडिंग्स यहाँ आ रही है, 2-4-5-10% का डिफरेंस वहां पे आ सकता है मैक्सिमम, और ज्यादा तक नहीं आएगा. तो एटलीस्ट ये कंफर्मेशन तो सेम हो ही जाएगी ना. बट ये है कि कोई भी दो कंट्री एक दूसरे के मेडिकल को ट्रस्ट नहीं करती. ये है कि यूएस अगर आपको जाना है तो यूएस के कुछ मेडिकल ऑफिसर्स इंडिया में हैं जो यूएस का मेडिकल इंडिया में करते हैं, वो यूएस के लिए अथॉराइज है, लेकिन उनका मेडिकल इंडिया में नहीं काम करेगा. भले वो इंडिया में रहकर आपको यूएस का करेंगे, बट दैट इज गुड फॉर यूएस ओनली. जैसे कि हमने अभी यहाँ पे इंडिया में मेडिकल किया, इंडिया में ग्राउंड ट्रांसफर, फिर हम फ्लाइंग के लिए चले गए बाहर, और बाहर से अगर 3 साल बाद में आ रहे हैं, तो 3 साल बाद अगर किसी की एग्जाम होगी तो क्या क्या आइडिया रहेगा कि वो मेरे ग्राउंड क्लास मुझे एग्जाम देकर जाना चाहिए कि 3 साल बाद आने के लिए चाहिए? देखिए, ये आपकी प्रिपरेशन के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपने आप कितनी प्रिपेयर्ड है. आपको लग रहा है कि नहीं, यू आर फुल्ली प्रिपेयर्ड, यू कैन गिव द एग्जाम्स, एग्जाम देने में कोई बुराई नहीं है. आपको लग रहा है कि नहीं, मेरी बहुत अच्छी प्रिपरेशन नहीं हो पाई है, मुझे अभी नहीं दे सकती हूँ मैं, लेट मी फिनिश द फ्लाइंग ट्रेनिंग एंड कम बैक, तो आप वैसा दे सकते हैं. लेकिन ये कि एज अ टेस्ट आप एक एग्जाम तो दे के जाइए कम से कम, ताकि आपका यहाँ पर DGCA में रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आपको कंप्यूटर नंबर अलॉट हो जाएगा, आप DGCA में ऑफिशियली रजिस्टर हो चुके होंगे, तो बहुत सारी फॉर्मेलिटीज आके आने के बाद बच जाएगी. और ये जो भी एग्जाम में आप पास हो रहे हैं नहीं हो पा रहे हैं, वो उससे बहुत ज्यादा कोई मतलब नहीं निकलता है. और इसकी अगर इसकी हम सैलरी अच्छा हम इतना इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इसमें सैलरी का क्या रहता है कि अगर ऐसा हो कि मतलब जितना हमने इन्वेस्ट करा उससे हमको उतना मिले ही नहीं? ऐसा तो नहीं होता है. अभी कोविड के कारण जरूर थोड़ी सी सैलरीज कम हो गई हैं, अदरवाइज पायलट की सैलरी बहुत डिसेंट होती है. नॉर्मल ऑन एन एवरेज 4-5 लाख रुपीस पर मंथ की सैलरी एक एवरेज सैलरी है पायलट्स की, इसलिए वो कोई इश्यूज नहीं है. अगर आप इंस्ट्रक्टर भी बनते तो इंस्ट्रक्टर्स की सैलरी भी काफी अच्छी है. हाँ, वो तो बहुत आराम से निकलता, अभी तो आप लेंगे और करेंगे. लेकिन अभी पोस्ट कोविड क्या सिचुएशन बनेगी वो थोड़ा सा फिर से देखना होगा, क्योंकि एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम एविएशन इंडस्ट्री अच्छी कंडीशन में नहीं है, बट वो कितने दिन रहती है वो देखना पड़ेगा. और इसीलिए हम लोग अभी हड़बड़ी भी और जल्दबाजी भी नहीं कर रहे हैं. अभी हमको यही करना है कि हमारे पास जो फंड्स है उसको हम लोग इकट्ठा करना शुरू करते हैं एटलीस्ट, क्योंकि आपको मार्जिन मनी तो लगेगी, आपको लोन भी ऐसा तो नहीं कि 100% मिल जाएगा, है ना. आप मान कर चलिए आपको 25% तो आपके पास से भी लगाना ही होगा, 75% तक आप लोन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो वो आप इकट्ठा करना शुरू कर दीजिए अभी. और प्लान ये करो कि हम लोग 2022 में अपनी फ्लाइंग स्टार्ट करें. हमारे पास पूरा एक साल रहेगा, एक साल में हम ये चेक कर पाएंगे कि हम कितना पैसा इकट्ठा कर सकते हैं. आप उसकी फीस इकट्ठी अभी से स्टार्ट कर दो, तो वो इट विल बिकम अ काइंड ऑफ रिवर्स EMI. आप EMI नॉर्मली बाद में देते हैं, आपकी ये पहले से EMI स्टार्ट होगी, तो आपके पास एक अच्छा खासा साल भर में लमसम स्टार्ट इकट्ठा हो चुका होगा. और तब तक होपफुली कोविड का प्रॉब्लम भी कम हो चुका होगा, क्योंकि सेफ्टी भी बहुत इंपॉर्टेंट है.
एनी अदर क्वेश्चन में बोलिए। ऐसा था कि अगर मैं एरोनॉटिकल लाइक करने के बाद भी अप्लाई कर सकती हूँ? हाँ एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के बाद अगर मैं बीटेक के लिए एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग करती हूँ, बीएससी एविएशन करती हूँ, उसके बाद भी अप्लाई कर सकती हूँ? नहीं आप अप्लाई तो कभी भी कर सकते। देखिए एक बार आपका 12th हो गया उसके बाद आप क्या कर रहे हैं उससे पायलट ट्रेनिंग का कोई रिलेशन नहीं है, कहीं से कहीं तक कोई रिलेशन नहीं है। बाकी कोई बहुत बड़ा एडवांटेज भी नहीं है ये सब करने का, डायरेक्टली कोई एडवांटेज नहीं है। इनडायरेक्टली देखिए नॉलेज कभी वेस्ट नहीं जाता है। तो आपने कोई डिग्री ली थी ली है या फिर आपने नहीं मैंने तो फिर बहुत सारे कोर्सेज किए हैं बट वो तो मुझे मतलब साइंस स्कूल की डिग्री का ये दीजिएगा कि कौन सा मैं मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि मैं 3 कंट्री को देख रही हूँ, कनाडा, फिलीपींस और साउथ अफ्रीका। ठीक है। देखिए कनाडा में जो प्रॉब्लम है वो एक ही है बस, कि कनाडा का वीजा बहुत डिफिकल्ट है। सेकंडली वेदर वहाँ का बहुत खराब होता है, मतलब -10 -15 degrees स्पेशली टोरंटो या मॉन्ट्रियल साइड तो जो है इट्स अ कॉमन टेम्परेचर देयर। अगर आप थोड़ा सा ब्रिटिश कोलंबिया साइड जाते हैं, वैंक्यूवर साइड जाते हैं तो थोड़ा सा फिर भी ठीक है, टूवर्ड्स यूएस साइड, यूएस बॉर्डर साइड। जैसे आपने जो कोर्स किया वो आपको बाद में काम आया है? और तो सारे काम आते हैं। कॉलेज मिलता है ना? अच्छा ठीक है। फिलीपींस का एटमॉस्फेयर कैसा है? हाँ जी फिलीपींस का जो कंट्री है उसका एटमॉस्फेयर कैसा है? फिलीपींस बहुत अच्छी कंट्री है, मतलब काफी कुछ इंडिया जैसी है वो भी, हर चीज अच्छी है वहाँ पर। डिसेंट कंट्री है, लोग बहुत अच्छे हैं, फ्रेंडली लोग हैं और क्राइम फ्री कंट्री, क्राइम नहीं है हमारे जैसा। और स्पेशली इंडियंस को लोग रिस्पेक्ट भी काफी देते हैं। बाकी हाँ जैसा जैसा आपने कहा है कि यू हैव टू बी एक्स्ट्रा केयरफुल, कई जगह वहां पर चीटिंग्स भी हैं और वो चीटिंग्स जो है वो फॉरेनर्स ज्यादा करते हैं बजाय के लोकलाइट्स के। वहाँ फॉरेनर्स काफी हैं और टूरिस्ट भी काफी हैं वहाँ पर, बाकी अदरवाइज लोग सीधे साधे और अच्छे लोग हैं, हेल्पिंग लोग हैं। लाइक मैंने तो सुना था कि जो डीडीसी है वो फिलीपींस का थोड़ा सा देखता है कि अच्छा है या नहीं है। डीजी से सारी कंट्रीज को सेम देखता है, ऐसा नहीं है। फॉरेन से जब आप फ्लाइंग करके आते हो तो वो सेम दिखता है, लेकिन अगर आपके डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर हैं तो उनको आपका लाइसेंस कन्वर्ट करना है। उसको इससे मतलब नहीं कि आपने फिलीपींस से किया है, कनाडा से किया है, यूएस से किया है। क्या है फिलीपींस में भी हर स्कूल बहुत अच्छा नहीं है, यूएस में भी हर स्कूल अच्छा नहीं है, कनाडा में भी हर स्कूल अच्छा नहीं है। वो एकेडमी टू एकेडमी डिपेंड करता है। जैसे कि आप किस हिसाब से कौन सी कंट्री अच्छी रहेगी अभी के, मतलब अगर मैं 20? देखिए अच्छी तो नो डाउट कनाडा और यूएस ही है, बट वो दोनों कंट्री बहुत एक्सपेंसिव है कंपैरेटिवली। अब क्योंकि हम लोग एजुकेशन लोन लेकर जा रहे हैं तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा इतनी महंगी कंट्री जाने, वरना वर्ल्ड में 4 कंट्रीज बहुत अच्छी हैं फ्लाइंग ट्रेनिंग के लिए, यूएस, कनाडा, न्यूजीलैंड एंड ऑस्ट्रेलिया। यूके भी अच्छी है बट यूके तो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव है, उसको हम कंसिडर ही नहीं कर रहे। लेकिन जो कंसिडरेबल कंट्रीज हैं वो 4 कंट्रीज हैं बट ये चारों बहुत एक्सपेंसिव है और चारों का वीजा बहुत डिफिकल्ट है, दोनों ही बातें हैं। अच्छा, और इन चारों के अलावा अगर हम देखें इन चारों के बाद फिर फिलीपींस, साउथ अफ्रीका, श्रीलंका, ये 3 कंट्रीज अच्छी हैं। और सिंगापुर है, सिंगापुर मलेशिया भी अच्छी है बट वहाँ पर ज्यादा एकेडमीज है नहीं, वहाँ एक एक दो दो एकेडमीज ही हैं बस। अच्छा, अगर मान लीजिए अगर मैंने श्रीलंका या फिर साउथ अफ्रीका, हाँ श्रीलंका, साउथ अफ्रीका, फिलीपींस से अपना करा, मतलब सीपीए लिया, और मैंने वहाँ वहाँ के बाद अगर मैं उस लाइसेंस
जो बेसिक क्राइटेरिया फुलफिल कर रहे हैं तो आप कहीं भी कर सकते हैं। मतलब अगर मैं इंडिया का भी अगर ले रही हूँ लाइसेंस, सीपीए लाइसेंस, तो क्या मैं बाहर इंडिया का लाइसेंस आपको सिर्फ इंडिया में हेल्प करेगा, अदरवाइज जो लाइसेंस आपने लिया है वो आपको वर्ल्ड वाइड हेल्प करेगा। अगर हमने बाहर से लिया तो बाहर से लेने के बाद भी अगर मैं जो एयरलाइंस वहां की नहीं है, फॉर एग्जाम्पल यूएस एयरलाइंस हुई या फिर कोई क्वार्टर एयरलाइंस हुई, तो उसमें अगर मैं जाना चाहूँ, अगर उस एयरलाइंस की रिक्वायरमेंट आप फुलफिल करते हैं तो बिल्कुल जा सकते हैं आप। फिर उनको बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आपके पास फिलीपींस का लाइसेंस है या आपके इंडिया का लाइसेंस। इंडिया का लाइसेंस, फिलीपींस का लाइसेंस, दोनों की इक्वल वैल्यू है। इंडिया में छोड़कर, इंडिया और फिलीपींस छोड़कर तीसरी जगह कहीं भी आप कर रहे हैं तो कोई डिफरेंस नहीं होता। और अगर हम बाहर जाते हैं तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये जो इंस्टीट्यूट है ये मतलब अच्छा है या अच्छा नहीं है, ये फ्रॉड नहीं है, तो क्या क्या क्राइटेरिया देखना चाहिए हमें? देखिए, ऐसे फ्रॉड कुछ नहीं होता है, ये कि वहां पर थोड़ा सा गलत काम होते हैं कुछ, लेकिन वो तो जब आप करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा, अगर आप मेरे से पूछेंगे तो, या कोई भी एक्सपीरियंस पायलट से पूछेंगे तो आपको समझ आ जाएगा इंस्टीट्यूट कैसा है। उसके स्टूडेंट से थोड़ा सा पता कर लीजिए, उसके वेबसाइट देख लीजिए, उसका सोशल मीडिया चेक कर लीजिए, तो बहुत, देयर आर मेनी वेज। और गर्ल्स सेफ्टी का देखना, गर्ल्स सेफ्टी इंडिया से तो बेटर ही हर जगह। हाँ। इंडिया में सेफ एनवायरनमेंट तो बाहर कहीं भी नहीं है। अच्छा, तो मतलब अभी देखे तो फिलिप, श्रीलंका, साउथ अफ्रीका, मलेशिया और फिलीपींस। तो मेरा ऐसा है कि मुझे फिलीपींस में मतलब इतना, अगर इंडिया जैसा ही है फिलीपींस का लाइसेंस, तो मेरा फिलीपींस क्यों करे? इंडिया इंडिया और फिलीपींस या इंडिया या अफ्रीका छोड़ के बाकी सब कंट्री में उसकी इक्विवेलेंट है। आपको वहां पर इंडिया का लाइसेंस जरूरत नहीं है। अच्छा। अगर आपके पास एक भी कंट्री का पायलट लाइसेंस है तो आप वर्ल्ड वाइड कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर उनके क्राइटेरिया में आप फिट हो रहे हैं तो। और मतलब ग्राउंड क्लासेस के लिए जो आप बोल रहे हैं, ग्राउंड क्लासेस का, जो ग्राउंड क्लासेस का, तो फिर वो आप बता सकते हैं कि कौन सी, कहाँ से करते हैं, क्या ग्राउंड क्लासेस? मैं आपको डिटेल दे दूंगा कुछ ग्राउंड क्लासेस के, आप उसको समझ लीजिएगा। बाकी वो स्टार्ट करना आपके 12th क्लास होने के बाद ही, ताकि आप थोड़े से फ्री होकर फुल फोकस के साथ कर सकें। और ग्राउंड क्लासेस स्टार्ट करने के पहले अपना मेडिकल एक बार जरूर करवा लेना, क्योंकि हम लोग स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो ठीक रहेगा। मेडिकल आपका हो जाएगा तो आपको श्योरिटी हो जाएगी कि नहीं, अब मैं पायलट बन सकती हूँ, तो हम ग्राउंड क्लासेस में इन्वेस्ट करेंगे। बिल्कुल आ सकती है, वो इनका डॉक्टर बता सकते, जब ये मेडिकल करवाएंगे। नॉर्मली नहीं आना चाहिए इतना छोटा नंबर होने के कारण, बस ये कि इनको एक अंडरटेकिंग देनी होगी कि जब भी ये फ्लाइंग पर जाएंगे कि एक्स्ट्रा सेट ऑफ स्पेक्टिकल्स कैरी करेंगे, मतलब इनको दो सेट स्पेक्स का रखना पड़ेगा, और स्पेक्स हमेशा वेयर करके रखेंगे, या तो स्पेक यूज करेंगे या कॉन्टेक्ट लेंस यूज करेंगे। और अगर इसके अभी तो मेरा 0.5 कुछ है, अगर इससे ज्यादा देखिए, ज्यादा कम से फर्क नहीं पड़ता है, फर्क ये पड़ता है कि आप कोई भी ग्लासेस यूज करके आपकी 6x6 और 20x20 जो उनकी एक बेसिक रिक्वायरमेंट होती है वो पूरी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ठीक है, अगर आगे मुझे आपसे रहेगा तो मैं आपसे बात करूंगी।
बिल्कुल थैंक यू.